हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप? आई होप आप सब अच्छे होंगे फ्रेंड। तो अभी है फ्रेंड इवनिंग का टाइम और मैं अभी घर से निकल चुकी हूँ। कम से कम 1 घंटे पहले फ्रेंड मैं निकल गई थी। तो मम्मी के साथ निकली थी फ्रेंड आधे रास्ते तक, और आधे रास्ते से मुझे हबी मिल गए थे मेरे। तो वो कह रहे थे मैं लेने आ जाऊँगा आधे रास्ते में, क्योंकि उनको कुछ काम था फ्रेंड, तो इसलिए वो आए थे। तो इसलिए हम भी उनके साथ आ गए, नहीं तो फ्रेंड मैं फिर सीधा घर तक ही जाती, अपने आप ही मैं चली जाती बस अकेले ही ओला कैब वगैरह से। और अभी फ्रेंड मतलब कि थोड़ी देर के लिए रुक गए थे, क्योंकि बैठे हुए थक गए थे थोड़ा सा। तो अभी पानी वगैरह पिया है फ्रेंड उतर के, क्योंकि आधा घंटा हुआ है अभी बस इनके साथ हबी के साथ आए गए। तो फ्रेंड मैं मतलब कि घर से तो वीडियो नहीं बना पाई थी, मैं भूल गई थी, तो सोचा चलो यहाँ से ही बना लेती हूँ। पता नहीं आपको मेरी वॉइस वगैरह भी ठीक से आ रही होगी या नहीं, क्योंकि ट्रैफिक वगैरह का भी शोर बहुत ज़्यादा हो रहा है फ्रेंड। तो मिलूँगी आपसे थोड़ी देर बाद, ओके। हेलो फ्रेंड, गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप? आई होप आप सब अच्छे होंगे फ्रेंड। तो ये है फ्रेंड नेक्स्ट डे की वीडियो है। और अभी मैं फ्रेंड जा रही थी बाहर, क्योंकि माही का एडमिशन वगैरह कराया था। तो उसके फ्रेंड मतलब ड्रेस वगैरह लानी है स्कूल की, बुक्स वगैरह तो मतलब ले आए हैं हम, तो आज ही मैंने कराया। और ये अब इवनिंग से मैं व्लॉग बना रही थी। तो अभी बाहर जा रही हूँ और स्कूल की ड्रेस वगैरह लानी है, शूज़ लाने हैं और बोतल वगैरह स्कूल की, बैग, तो जो भी है, क्योंकि बहुत टाइम बाद बच्चे स्कूल जा रहे हैं। और मतलब बच्चे तो खैर जाने लगे काफ़ी टाइम से, मतलब 1-2 महीने से शायद बच्चे जाने लगे हैं, बट मेरी बेटी अभी अभी एडमिशन हुआ है उसका, तो इसलिए वो अभी जाएगी, शायद 1-2 दिन बाद जाएगी। तो देखते हैं फिर, और अभी चलते हैं फ्रेंड, ठीक है। क्या हो रहा है? फ्रेंड्स स्कूटी चल रही है, हन हन। ये कौन सी आवाज़ है? मैंने तो फर्स्ट टाइम सुनी है, आपने भी सुनी है क्या? तो इनकी स्कूटी ऐसी चलती है, हन हन। कैसे चलती है स्कूटी? हन हन। हाँ, नहीं नहीं, तो यहाँ पे नहीं है, नहीं। तो ठीक है फ्रेंड, अब स्कूटी चल रही है और चलते हैं हम भी फिर, ठीक है, मिलेंगे वहीं आपसे। देखिए फ्रेंड, आज बहुत अच्छा वेदर हो रहा है और बहुत अच्छा लग रहा है। सुबह से ही आज मौसम बहुत अच्छा है, धूप वगैरह कम थी और बारिश के जैसा मौसम हो रहा था। और सुबह तो इतनी हवा चल रही थी बहुत ज़्यादा। आज तो देखो कितना सुंदर लग रहा है वेदर। मुझे थोड़ा सा आपके साथ शेयर कर लेती हूँ, आप भी देखिए। गाड़ी आप चला के देख लेना, सब कुछ करके देख लेना। गाड़ी हमारी तरफ से तो कोई जरूरी नहीं है, इंजन वगैरह सब ओके है गाड़ी।
और फ्रेंड भाई के स्कूल ड्रेस और बैग वगैरह सब ले लिया था और उसके बाद फ्रेंड घर के लिए चल दिए थे। और फ्रेंड देखिए कितना अच्छा व्यू आ रहा है और मतलब बहुत अच्छा लग रहा था शाम के टाइम में। तो फ्रेंड मैं इस वीडियो को यहीं एंड करती हूँ। अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, कमेंट्स करना, शेयर करना। मिलती हूँ नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय।